दोस्तों थोड़े जो 1 रुपए की मदद कर सकते वे, मेरी गुजारिश है इस वक्त जलालपुर पीर वाला ते अलीपुर बुढ़े पैन तुसां ज़रूर मदद करो। इहदे कमज़ोरी ते सुस्ती का मुजाहरा ना करो। बहुत सारे दोस्त काम करते पैन, जिमें अलीपुर तो अली अब्बास शाह, मुजफ्फरगढ़ तो आफ्ताब अवेड़ा और इवें अलीपुर तो मदर फरीद गबोल, जिंदा जेड़े नाल भी ताल्लुक थी सके वो थोड़ी मैं एक दफ़ा भला आदा पिया थोड़े जो 1 रुपए की मदद कर सकते वे, मदद ज़रूर करो। ये वसेब तो आपको आवाज़ देना पाए।